हेलो फ्रेंड, मैं हूं राकेश और एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके ही चैनल में, आपका अपना इलेक्ट्रिशियन। आज हम एक सिंगल बेडरूम की वायरिंग करेंगे टू वे वायरिंग के साथ, प्लस उसमें हम इन्वर्टर की भी लाइन लेके आएंगे। कौन से जगह पे कौन सा वायर यूज़ करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। ये फ़ैन और ये ट्यूबलाइट हमारी ये दो बोर्ड से ऑपरेट होगी। ये टीवी हमारी इन्वर्टर पे चलेगी। पूरी कंप्लीट वायरिंग की आपको जानकारी मिलने वाली है, किस जगह पे कौन सा वायर यूज़ करना है और कैसे कनेक्ट करना है। पोल से मीटर की वायर कौन सी रहेगी, मीटर से घर के अंदर की वायर कौन सी रहेगी, स्विच बोर्ड तक की वायर कौन सी रहेगी और स्विच बोर्ड से बल्ब और लाइट में जो वायर जाएगी वो कौन सी रहेगी। पूरी डिटेल में वीडियो में लास्ट तक बने रहे, पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी इस घर में लोड है, एक हमारी ट्यूबलाइट हो गई, एक हमारी फैन हो गई, एक हमारी ये नाइट बल्ब हो गई, एक हमारी ये एलईडी बल्ब हो गई, एक हमारी ये टीवी हो गई। इतना लोड है और इस पे इस सॉकेट पे हो सकता है कभी हम जैसा प्रेस वगैरह चलाते तो वो प्रेस वगैरह चलाएंगे। तो इतने लोड के लिए हम पोल से जो मीटर की हमारी इनकमिंग वायर आएगी वो 2.5 की आएगी। तो पोल से हमने 2.5 का फेस लिया, मीटर के 1 नंबर पिन में कनेक्ट कर दिया। सेम उसी तरह से पोल से हम न्यूट्रल की वायर लेंगे और मीटर के 2 नंबर पिन में हम कनेक्ट कर देंगे। मीटर के 3 नंबर पिन से हमारी वायर निकलेगी, ये भी रहेगी 2.5 की और डीवी के न्यूट्रल के जगह पे हमने कनेक्ट कर दिया। 4 नंबर से ये फेस की वायर निकलेगी और डीवी में हमारी जो ये आरसीसीबी लगी है उसकी फेस की जगह पे हमने कनेक्ट कर दिया। ये हमारी मेन अर्थिंग की वायर आई हुई है, यहाँ पे हमने कनेक्टर में कनेक्ट कर दिया। ये वायर हमारी रहेगी 1.5 की। अब आते हैं आगे, जो आरसीसीबी ऑन करेंगे यहाँ से न्यूट्रल आउट होगा, यहाँ पे हमने ये न्यूट्रल का कनेक्टर यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। ये फेस आउट करेगा, यहाँ से हम इसके एमसीबी की इनकमिंग लेते हैं। ये 3 एमसीबी हमारी इस आरसीसीबी से चलेगी। अब ये सिंगल जो आपको एमसीबी दिख रहा है ये हम खाली रखते हैं, इसका भी हम यूज़ कैसे करेंगे, कहाँ करेंगे, वो भी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। ये सॉकेट हो गया हमारा इन्वर्टर पावर को चार्जिंग के लिए। ये घर की हमारी मेन बोर्ड हो गई। ये फ़ैन ये लाइट हमारी टू वे पे चलेगी, जो ये दोनों बोर्ड से ऑपरेट होगी। और ये सॉकेट हम इस स्विच से ऑपरेट करेंगे। तो अब इसकी वायरिंग करनी है। सबसे पहले हम इन्वर्टर की जो पावर पॉइंट है उसकी सप्लाई रेडी करते हैं। 1 नंबर एमसीबी से हम फेस आउट करेंगे और इस स्विच में कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे हमारी फेस की वायर आ गई। ये वायर हम 2.5 की यूज़ करेंगे। यहाँ से हमने स्विच के ऊपर से आउट किया, सॉकेट में यहाँ फेस की जगह पे कनेक्ट कर दिया। ये न्यूट्रल का सॉकेट में कनेक्शन बना हुआ है, यहाँ से हम वायर लेके आएंगे, न्यूट्रल की जगह पे कनेक्ट कर देंगे। ये वायर भी हमारी रहेगी 2.5 की। अब अर्थिंग की जगह पे यहाँ से अर्थिंग की वायर लेके आए और हमने इस सॉकेट में कनेक्ट कर दिया अर्थिंग के जगह पे ये ऊपर। और ये बोर्ड की हमारी वायरिंग कंप्लीट हो गई, मतलब हमारे ये आरसीसी भी ऑन होगी, पहली एमसी भी ऑन होगी, ये चार्जिंग पॉइंट हमारी इन्वर्टर की चालू हो जाएगी। ये हमारी इन्वर्टर का चार्जिंग पिन हम लेके आएंगे और इस सॉकेट में हम कनेक्ट कर देंगे। सॉकेट में हमारी सप्लाई राइट साइड में है, तो इन्वर्टर का जो आउट का सप्लाई है ये भी हमारा राइट साइड से ही निकलेगा। तो यहाँ से एक वायर लेके आएंगे और ये एमसीबी के इनकमिंग में हम कंप्लीट कर देंगे। ये वायर भी हमारी रहेगी 2.5 की। ये हो गई हमारी बैटरी। इन्वर्टर से जो ये हमारा मशीन है, यहाँ से एक लाल वायर है वो बैटरी के प्लस में कनेक्ट हो जाएगा, ये काला वाला वायर बैटरी के माइनस में कनेक्ट हो जाएगा। इतनी वायरिंग हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमें ये जो हमारा एक फ़ैन, ये लाइट और ये ट्यूबलाइट, इसकी वायरिंग कंप्लीट करनी है। ये बोर्ड से ये फ़ैन और ये ट्यूबलाइट दोनों बोर्ड से चलने वाली है। चलिए इसकी वायरिंग अब हम कंप्लीट करते हैं। तो पहले जो अब हम इन्वर्टर का लाइन लेके आना है, ये इन्वर्टर का जो ये एमसीबी लास्ट में दिख रहा है, यहाँ से हम एक इन्वर्टर का वायर लेंगे। ये भी वायर हमारी रहेगी 1.5 की और ये स्विच में लाके हम यहाँ कनेक्ट कर दें, क्योंकि हमें ये सॉकेट को इन्वर्टर पे चलाना है। और ये फ़ैन और ये ट्यूबलाइट हमारी इन्वर्टर पे रहेगी। चलिए मैं आगे बताता हूँ। ये यहाँ से हमने इन्वर्टर के वायर यहाँ कनेक्ट कर दी, यहाँ से ये वायर आउट हुआ, सॉकेट में कनेक्ट हो गया, यहाँ तक हो गई। अर्थिंग की वायर हम यहाँ से कनेक्टर से लेके आएंगे और ये अर्थिंग की जगह पे हमने कनेक्ट कर दिया। ये वायर भी हम लेंगे 1.5 की। ये न्यूट्रल की जगह पे से हम ये यहाँ से कनेक्टर से वायर लेके आएंगे और ये न्यूट्रल की जगह पे हमने कनेक्ट किया। ये वायर रहेगी हमारी 2.5 की। अब इस बोर्ड में हमारी फेस वायर लाएंगे, जो फेस वायर जो मेन डायरेक्ट लाइन पे हमारी चलने वाली है। तो ये स्विच से ये बल्ब चलेगी और ये स्विच से ये बल्ब चलेगी। तो दो जगह पे हमें फेस की वायर, जो अब ये 2 नंबर एमसीबी से हम ये फेस की वायर लेके आएंगे, ये स्विच में कनेक्ट करेंगे और यहीं से एक लूपिंग करके हम ये स्विच में कनेक्ट कर देंगे। बस इतना ही करना है, क्योंकि ये जो हमारे इन्वर्टर पे वो लाइट और ये फ़ैन चलने वाली है, इसको सप्लाई हम इस बोर्ड से देंगे। कैसे देंगे वो भी आपको आगे मालूम पड़ेगा। यहाँ तक इस बोर्ड में हमारी फेस की भी वायर आ गई, न्यूट्रल की भी वायर आ गई, अर्थिंग की भी वायर आ गई और इन्वर्टर की भी वायर आ गई। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा टीवी वाला बोर्ड है इसे हमें इन्वर्टर पे चलाना है। तो यहाँ ये इन्वर्टर का लाइन यहाँ से हम एक टैप करके लेंगे। ये भी वायर हमारी 1.5 की रहेगी। स्विच में दोनों तरफ हमने कनेक्ट कर दिया, यहाँ तक हो गई।
अब इसकी सॉकेट है, तो सॉकेट की जो न्यूट्रल वायर है दोनों को लूप करेंगे और ये बोर्ड में लेके आएंगे, यहाँ पे हम कनेक्ट कर दिए, ये वायर भी हमारी 1.5 की रहेगी। अब अर्थिंग की वायर यहाँ से लेके आएंगे, ये सॉकेट अर्थिंग हमने कनेक्ट किया, ये यहाँ पे लाया और ये अर्थिंग की जगह पे कनेक्ट कर दिया। ये वायर हम 1² mm की भी यूज़ कर सकते हैं, 1.5 की भी यूज़ कर सकते हैं। ये स्विच से यहाँ टैप किया, ये सॉकेट चालू, ये स्विच से यहाँ टैप किया, ये सॉकेट चालू। ये सॉकेट आप देख सकते हो इन्वर्टर लाइन पे ये रेडी हो गई। अब इस बोर्ड में भी हमें एक फेस लाना है, एक न्यूट्रल लाना है, एक अर्थिंग लाना है और एक इन्वर्टर लाइन लेके आना है। तो इन्वर्टर की लाइन को हम क्या करेंगे, यहीं से एक टैप करेंगे और ये वायर यहाँ लेके आया और इस पे हमें क्या करना है, टू वे के दोनों बीच वाले पिन में हमें दे देना है इन्वर्टर लाइन को। फेस हमने दे दिया यहाँ पे। अब क्या करना है, ये सॉकेट हमें डायरेक्ट लाइन पे चलाना है। तो ये यहाँ से जो लाइन की वायर है, यहाँ से जो लाइन की वायर, ये वायर लेके आए और हमने यहाँ पे एक सिंगल स्विच में हमने कनेक्ट कर दिया। ये वायर हमारी 1.5 की रहेगी, ये भी वायर हमारी 1.5 की रहेगी। अब क्या करेंगे, न्यूट्रल वायर लेके आना, तो न्यूट्रल हम ये सॉकेट से ही कनेक्ट करेंगे। न्यूट्रल ये वायर लेके आए और इस सॉकेट में हमने न्यूट्रल दे दिया, ये वायर भी हम 1.5 की यूज़ करेंगे। अर्थिंग की वायर भी हम यहाँ से लेंगे और अर्थिंग की जगह पे यहाँ पे सॉकेट में हम अर्थिंग कनेक्ट कर दिए, ये वायर भी हम 1.5 का लेंगे। ये स्विच के ऊपर से ये सॉकेट में हमने कनेक्ट किया, यहाँ तक हमारी वायरिंग कंप्लीट हो गई। लाइट यहाँ, ये लाइट से ये सॉकेट चालू हो जाएगा। यहाँ पे इन्वर्टर की फेस वायर आके रुकी हुई है और बीच में टू वे की, और इस जगह की टू वे पे अभी कुछ भी कनेक्ट नहीं है। चलिए अब इसकी भी वायरिंग मैं आपको बतलाता हूँ। अब हम क्या करेंगे, ये आप देख सकते हो, एक फ़ैन हो गई, ये लाइट हो गई, ये लाइट हो गई, ये लाइट हो गई, दोनों का न्यूट्रल को हम लूप करेंगे और एक सिंगल वायर हम इस न्यूट्रल में कनेक्ट कर लेंगे। तो पहले हम ये बल्ब की न्यूट्रल उठाते हैं, यहाँ से आई ट्यूबलाइट में, ट्यूबलाइट से आई हमारी इस फैन में, फैन से आई हमारी इस लाइट में, इस लाइट से आई और हमारी ये सॉकेट में न्यूट्रल की जगह पे कनेक्ट हो गई। इतना करते ही न्यूट्रल की वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब हम क्या करेंगे, आपको बता, तो ये बल्ब हमारी डायरेक्ट चलने वाली है, तो इस बल्ब को लाइट पे चलाना है, तो ये हमने ये स्विच पे लाके कनेक्ट कर लिया, इससे हमारी ये बल्ब चलेगी। अब ये बल्ब भी हमारी डायरेक्ट चलने वाली है, तो इसे हम लेके आए ये स्विच पे, तो ये यहाँ से ऑन करेंगे, ये चालू हो गई। ये सब ये बल्ब और ये बल्ब इन्वर्टर पे नहीं है, ये ट्यूबलाइट और ये फ़ैन इन्वर्टर पे है। तो अब हमें क्या करना है, अब जैसा कि मैंने इन्वर्टर की वायरिंग में करना है, तो इन्वर्टर की वायरिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। टू वे का जो ये ऊपर का पॉइंट है, यहाँ से एक वायर लेके आया और ये टू वे के ऊपर वाले में कनेक्ट कर दिया। इसका नीचे वाला यहाँ से उठाया और यहाँ पे लाके इसमें नीचे कनेक्ट कर दिया। एक स्विच की हमारी वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब वैसे ही सेम दूसरे वाले स्विच की भी कंप्लीट करनी है। यहाँ से वायर लेके आया और इस जगह पे कनेक्ट कर दिया, फिर यहाँ से ये वायर लेके आया और इस जगह पे हमने कनेक्ट कर दिया। यहाँ तक की वायरिंग कंप्लीट हो गई। अब आप देख सकते हो कि केवल रेगुलेटर में 2 वायर बचा हुआ है और टू वे का ये दोनों बीच वाला पिन खाली है। अब हमें करना क्या है, ये जो ट्यूबलाइट जो हमें टू वे पे चलाना है, तो ट्यूबलाइट की जो फेस वाली वायर आएगी और ये पहले वाले स्विच के हम बीच में कनेक्ट कर देते हैं। मतलब ये वाली वायर से हमारी, ये वाले बटन से हमारी ट्यूबलाइट दोनों तरफ से ऑपरेट होगी। यहाँ ट्यूबलाइट की ये बटन हो गई और यहाँ से देख सकते हैं ये वायर इस स्विच में कनेक्ट है, तो ये दोनों से ट्यूबलाइट दोनों जगह से ऑपरेट होगी। अब बच गई ये फ़ैन, तो फ़ैन को हमें रेगुलेटर के थ्रू यूज़ करनी है। तो आप देख सकते हैं रेगुलेटर में 2 वायर बनी हुई है, 2 वायर के कनेक्शन के लिए बनी हुई है। तो रेगुलेटर की एक वायर को टू वे के ये स्विच में बीच में हम कनेक्ट कर देते हैं और रेगुलेटर की जो ये एक वायर बची, जो फ़ैन से जो वायर आएगी, ये यहाँ पे जुड़ जाएगी। ये जोड़ते ही हमारी ये वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। और अगर इसमें कुछ भी डाउट्स लग रहा है, जैसे ये मैंने ये बल्ब वगैरह की जो न्यूट्रल वायर मैंने ली है, ये आप 1.5 की लीजिए। ये सब वायर भी आप 1.5 के लेंगे तो भी अच्छा है। 1² mm की आप भी बल्ब और लाइट की लूपिंग के लिए आप 1² mm की भी वायर भी यूज़ कर सकते हैं। इतना करते ही आपकी ये वायरिंग कंप्लीट हो गई। आशा करता हूँ ये वायरिंग आपको समझने में अगर दिक्कत नहीं आई होगी। अगर दिक्कत आई तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। और अगर आपको और भी किसी तरह की वीडियो जानना है कि इतना ये मैंने 1 बेडरूम का बताया, आपको 1 BHK 2 BHK 3 BHK जो चीज़ की जाननी है, अगर वीडियो आप मुझे कमेंट करें, मैं उसका वीडियो मैं आपको बना के दे दूँगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक, हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के इलेक्ट्रिक से रिलेटेड नए वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। हमारे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।